जय हिंद दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल दृष्टि द स्मार्ट। तो मैं बहुत दिन बाद अपने चैनल में वीडियो ला रहा हूँ क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं था। मेरी ट्रेनिंग चल रही थी सीआरपीएफ एससीएम की, तो इसलिए मैं बहुत दिनों बाद वीडियो ला रहा हूँ। और क्योंकि इलाहाबाद हाई कोर्ट का एग्ज़ाम हो चुका है और उसकी आंसर की भी आ चुकी है और सभी के अपने मार्क्स वगैरह भी देख लिए होंगे। तो बहुत से लोग कमेंट कर रहे थे कि इलाहाबाद हाई कोर्ट की टाइपिंग से रिलेटेड वीडियो बनाए और जो भी है उसके बारे में बनाया। तो ये मैंने भी दिया था एग्ज़ाम, इस बार नहीं, ये पिछले बार का है मेरा एग्ज़ाम। तो ये जो मैंने दिया था, तो आप देख सकते हो ये मेरा एडमिट कार्ड है। तो ये सेंटर मेरा इलाहाबाद पड़ा हुआ था, तो इससे रिलेटेड मैं आपको सारी जानकारी दूंगा जो हमारा टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड है। तो काफ़ी चीज़ें तो आप लोगों को पहले से पता होगी कि कितने वर्ड पर मिनट मांगेगा, कितना क्या है ये सब। तो ये इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं एडमिट कार्ड में। तो ये तो इस समय इतना ज़रूरी नहीं है, ये तो जब आप एग्ज़ाम देने जाएंगे उस समय के लिए है। तो देखिए आगे चलते हैं। तो ये देखिए, ये हमारा स्टेज 2 से रिलेटेड है। जो हमारी टाइपिंग होगी हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगी, ठीक है। तो एक में नहीं होगी कि एक में होगी, हिंदी और इंग्लिश दोनों में टाइपिंग होगी हमारी, ठीक। और दूसरी चीज़ कि आपको पता है कि हमारी कंप्यूटर में टाइपिंग होगी और कितना 10 मिनट दिया जाएगा। और दोनों ही टाइपिंग के, हिंदी और इंग्लिश दोनों ही टाइपिंग के हमारे 25 मार्क्स दिए जाएंगे, ठीक। ये हो गया। अब देखिए इंग्लिश में हमारे 300 वर्ड पर मिनट, मतलब 300 वर्ड टाइप करने होंगे 10 मिनट में। मतलब इसमें 30 की स्पीड मांगी गई है। और जो हमारी हिंदी है उसमें 25 वर्ड पर मिनट की स्पीड मांगी गई है। और जो हमारा ये था फ़ॉन्ट से रिलेटेड, जो हमारा डाउट था, तो आप देख लीजिए साफ शब्दों में लिखा है इंस्क्रिप्ट कीबोर्ड मंगल फ़ॉन्ट, ठीक। जो पिछली बार मांगा गया था वो मंगल इंस्क्रिप्ट में हिंदी टाइपिंग मांगी गई थी। और 25 मार्क्स ईच टाइपिंग, मतलब 25 को नंबर आपके इंग्लिश के हैं, 25 आपके हिंदी के हैं। तो ये सब था। और इसमें देखिए इसमें क्या था कि ये टाइपिंग मैंने भी दी हुई थी और मेरा इसमें फ़ाइनल में 2 नंबर से फ़ाइनल सिलेक्शन रुक गया था, क्योंकि मेरी उस समय इंग्लिश की टाइपिंग गड़बड़ हो गई थी, ठीक है। जबकि मेरी इंग्लिश में टाइपिंग थी, हिंदी में मुझे डाउट था, लेकिन उल्टा हो गया, वहाँ इंग्लिश की टाइपिंग गड़बड़ हो गई। उसका कारण क्या था वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो पहले तो देख लीजिए इसमें क्या होता है। तो ये सारे आपको इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं। तो फ़ॉन्ट साइज क्या क्या रहेगा, तो स्टैंडर्ड फ़ॉन्ट साइज इंग्लिश में हमारा 14 रहेगा, हिंदी में 18 रहेगा। बाकी कम ज़्यादा करने के लिए प्लस माइनस भी दिए हुए होते हैं उसमें, ठीक है। और देखिए जो डिसेबल्ड की होंगी हमारी वो कौन कौन सी होंगी, मतलब ये की आपकी डिसेबल होंगी, ये काम नहीं करेंगी, ठीक है। इंटर की, इंड की, होम की, ये सब काम नहीं करेगी। और ये सब देखिए डिसेबल्ड की हैं, मेनू बार, सिक्योर ब्राउज़र और नेविगेशन, ये सब बंद रहेगा आपका। अब देखिए इसमें हम बताते हैं आपको कुछ इसमें एरर कैसे काउंट होती है। अगर आपने, देखिए ये इसमें साफ साफ लिखा हुआ है, अगर लेफ्ट आउट वर्ड एंड स्पेलिंग मिस्टेक्स विल बी ट्रीटेड एज ए फुल मिस्टेक। अगर आपने कोई वर्ड छोड़ दिया है, ठीक है, छूट गया आपसे वर्ड, या फिर कोई स्पेलिंग मिस्टेक हो गई, गलत स्पेलिंग टाइप कर दिया, तो आपकी फुल काउंट होगी, ठीक है। यहाँ तक कि पंचुएशन भी आपकी फुल मिस्टेक पर काउंट होगी, फुल मिस्टेक पर काउंट होगी। तो मतलब अगर जैसे पंचुएशन में हमारा कॉमा भी आता है, फुल स्टॉप भी आता है और इन्वर्टेड कॉमा भी आता है, तो ये सब हमारे पंचुएशन में आते हैं। तो ये सब हमारे फुल मिस्टेक में काउंट होंगे, ठीक है। और देखिए इसमें मार्क्स डिडक्शन कैसे होगा। तो मार्क्स विल बी डिडक्टेड ऑन ईच मिस्टेक एरर। तो आपका कितना मार्क्स डिडक्ट होगा, आपका देख लीजिए 0.100 मार्क्स डिडक्ट होंगे। मतलब आप समझे, अगर आपने 10 मिस्टेक करी तो आपका 1 नंबर डिडक्ट होगा, ठीक है। देखिए जब आप 10 मिस्टेक करेंगे तो आपका 1 नंबर डिडक्ट होगा। और हिंदी में देखिए
हिंदी में क्या है 0.0833। ठीक है, अगर आप जब 10 मिस्टेक करेंगे तो आपके कितना 0.8 नंबर कटेगा। ठीक है, तो इस तरह हिंदी में कम करता है, इंग्लिश में ज़्यादा करता है, क्योंकि हिंदी टाइपिंग में थोड़ी ज़्यादा दिक्कतें होती हैं, तो उसी हिसाब से इसको मैनेज किया गया है। और ये भी इसमें सिस्टम रहता है कि आप जैसे आपकी टाइपिंग हो गई है, तो जैसे 10 मिनट की आपकी टाइपिंग है, तो आप 10 मिनट से पहले भी ये टाइपिंग को, जैसे 8 मिनट में हो गई आपकी, 9 मिनट में हो गई, तो आप इसको सबमिट कर सकते हो। ठीक है, तो ये सब जानकारी थी, तो ये चीज़ आप ध्यान रखना कि आपको क्या क्या गलती नहीं करनी है इस पे, मतलब सबसे हाँ, तो और मैं आपको ये बताना चाह रहा था कि इंग्लिश में मुझे एक दिक्कत क्यों हुई थी, क्योंकि इसमें ऐसा तो है नहीं कि जैसे अदर, मैंने बहुत सारी टाइपिंग दी हुई है, इलाहाबाद हाई कोर्ट भी दी है, और मैंने इग्नू की भी 40 वर्ड पर मिनट निकाली है, और जो हमारा CRPF SCM में है, इसमें भी हमारी 35 वर्ड पर मिनट टाइपिंग होती है और वो भी विदाउट बैक स्पेस, वो भी मेरी निकली हुई थी, मेरी 53 स्पीड गई हुई थी यहाँ पर। और मैंने और भी टाइपिंग दी हुई है, CGL में 3 बार टाइपिंग दे चुका हूँ, CHSL में मेंस में 2 बार टाइपिंग दे चुका हूँ। तो टाइपिंग मैंने बहुत सारी दी, ये मेरी टाइपिंग स्टार्टिंग की थी, तो ये थोड़ा गड़बड़ हो गई थी, क्योंकि इसमें क्या था ना, इसमें 5 वर्ड काउंट नहीं होता है, जैसे 5 वर्ड के हिसाब से काउंट करते हैं, और टाइपिंग में मतलब 5 वर्ड रहेंगे तो वो आपका एक स्ट्रोक, मतलब 5 स्ट्रोक बराबर 1 वर्ड होता है। जैसे आपने ये रेडी लिखा, इसमें 5 शब्द हैं हमारे, तो ये 5 स्ट्रोक हो गया, और इसके बराबर एक वर्ड काउंट होता है। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर हमारा बी लिखा हुआ है, तो ये भी एक वर्ड काउंट होगा, और कैंडिडेट लिखा हुआ है, ये भी एक वर्ड काउंट होगा। तो दिक्कत क्या हुई थी कि वर्ड बहुत ही ज़्यादा लेंदी आए हुए थे। ठीक है, लेंदी आए हुए थे, और मैंने प्रैक्टिस उस समय बहुत ज़्यादा नहीं कर पाई थी, तो इसी वजह से। और सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि मैंने बैक स्पेस बहुत यूज किया था, तो जिसकी वजह से मेरी स्पीड जबकि बहुत अच्छी थी इंग्लिश में, लेकिन फिर भी बैक स्पेस बहुत ज़्यादा यूज करने के कारण मेरा इसमें सब गड़बड़ हो गया था। ठीक, तो मेरे इंग्लिश में मार्क्स कम हो गए थे, तो मैं आपको अपने मार्क्स भी दिखाऊंगा। और बहुत से लोगों का डाउट है, बहुत से लोग, अगर आप चाहते हो कि मैं टाइपिंग से रिलेटेड वीडियो लाऊं, ठीक है, टाइपिंग से रिलेटेड वीडियो लाऊं, कैसे स्पीड बढ़ाएं और कैसे हमको टाइपिंग करें, और कैसे क्या कि वहाँ पर हमारा सब कुछ मैनेज हो जाए। ठीक है, स्पीड कैसे बढ़ेगी और जितना भी है सब कुछ, उससे रिलेटेड मैं वीडियो लाऊं, तो मैं आपको वीडियो आप लाऊंगा, आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ठीक है, तो ये सारे इंस्ट्रक्शन है, और मैं आपको अपने मार्क्स भी दिखाऊंगा, और मैं इससे रिलेटेड, टाइपिंग से रिलेटेड वीडियो भी बनाऊंगा, अगर आप लोग कमेंट में बताते हो। ओके, थैंक्स फॉर वॉचिंग।